हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। और आज हमारे पास Redmi Note 5 आया हुआ है। हम इसका चार्जिंग पोर्ट चेंज करेंगे आज। ये आप देख सकते हैं बैक साइड से। इसके चार्जिंग पोर्ट में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वाटर डैमेज है और अब हम इसे ठीक करते हैं। चलिए देखते हैं कैसे होता है ये इसका चार्जिंग पोर्ट चेंज। तो सबसे पहले हमें इसके अंदर की सिम ट्रे निकालनी है। सिम ट्रे हमने निकाल रखी है पहले से ही, और अब हम इसे साइडों से आराम से हल्के हाथ से खोलते हैं। इसके लिए हमें अपने नाखून या कुछ भी कटर वगैरह हो आराम से खोलेंगे, और नाखून से काफ़ी आसानी से खुलेगा। बहुत ही आराम से धीरे। और ये देखिए हमारा ढक्कन जो है आ गया है। अब हम इसके नीचे के स्क्रू खोलते हैं। इसके हम कनेक्टर्स को धीरे से उठाएंगे। हमारा निकल गया है आसानी से, और हम इसको बहुत ही आराम से हटाएंगे। एक हमारा स्क्रू यहाँ पर भी लगा है, इसे भी निकाल लेते हैं। ये हमारा बाहर आ गया है। अब हम इसे चेंज करते हैं। चेंज करने के लिए हमें इस मशीन की ज़रूरत पड़ेगी, जिसे एसएमडी बोलते हैं। और ये पेस्ट है हमारे पास, वही सोल्डिंग वायर है, ये आयरन है, इसकी ज़रूरत पड़ेगी हमें। और अब हम इसका जैक निकाल लेते हैं, क्योंकि ये हमारा इसका पोर्ट है। और बहुत से शॉप कीपर इससे मिलता जुलता कुछ लगाते हैं, जिससे कि बॉडी कभी कभार फिटिंग नहीं होती है। और लेकिन हमारा ये डिट्टो है। अगर आप ध्यान से देखेंगे, थोड़ा पास से, और आप ध्यान से देखेंगे तो ये डिट्टो है, सेम। और अब हम इसे लगाते हैं। चलिए देखते हैं कैसे लगाएगा। हल्का सा हम इस पर पेस्ट लगाएंगे साइडों में। देखिए दोस्तों, ये हमारा माइक है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो। और कई बार हमें चेंज करते वक्त इसमें प्रॉब्लम आ जाती है, तो इसलिए हम इसके माइक को कवर कर देते हैं। एक सिल्वर फॉइल आती है, इसकी हेल्प से। ये हमारा, इसको सिल्वर टेप कह सकते हैं, सिल्वर फॉइल कह सकते हैं। इससे हम इसे कवर करके अपन मशीन से इसे निकालते हैं। हमें इस जैक की पिनों को हल्का सा रीसोल्ड कर लेना है, ताकि अच्छे से कनेक्शन बन पाए। जैक की पिनें रीसोल्ड हो गई हैं। अब हम मशीन से इसे लगाते हैं। मशीन में हमारी जो हीट है वो 350 डिग्री रहेगी, 350 डिग्री। और एयर जो हमारी 4 के समथिंग रहेगी, 3 to 5 के समथिंग, जैसा आपको ठीक लगे, सेटिंग लगे। और इसे चेंज करते हैं।
तो ये देखिए हमारा नया जैक लग चुका है। अब हम इसकी पिनों को रिसोल्ड कर लेते हैं बोर्ड के प्रिंट से। और आप देखिए लगभग ये ओके हो चुका है। अब हम इसकी थोड़ी क्लीनिंग कर लेते हैं और फिर हम इसे बोर्ड में लगा के चेक करते हैं। और हम इसे बोर्ड में फिट करते हैं। और अब देखिए हमने जैक चेंज कर दिया है इसका और हम इसमें लगा के देखते हैं चार्जर। देखिए इसमें चार्जिंग शो कर रहा है। और देखिए ये वायर यहाँ पर गई हुई है, यहाँ से ये हमारा एक एम्पियर इंडिकेटर है। इसमें एक बार वोल्टेज शो करेगा और एक बार ही एम्पियर दिखाएगा जो फ़ोन ले रहा है। फ़ोन देखिए 2 पॉइंट समथिंग करंट ले रहा है, इसका मतलब ओके है और फास्ट चार्जिंग सपोर्ट कर रहा है। अगर जैक हमारा गलत लगा होता तो ये फास्ट चार्जिंग वगैरह नहीं करता और 1 एम्पियर समथिंग लेता या 0.50 लेता तो इसको प्रॉब्लम होती है हमारा। लेकिन जैक ओके है तो इसलिए ये सही करंट ले रहा है। भाई देखिए इसमें 1% भी हो गया है। देख सकते हैं Redmi का Note 5 है। ताकि कैसी लगी आपको वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए।